अस्सलाम वालेकुम गाइस, जैसा कि आप लोग मुझको नहीं जानते ना मैं तुझको जानता हूँ। अच्छा यार, आज हमारे इलाके में वाटर आ चुका है। मोदी जो कि पहले भी हमारे नाल छोटियां छोटियां यकियां लगाता था, ऐदकी फिर उसने ये वाटर छड़िया है। देखें भाई, किसको चाहिए हमारे नाल इंज ना करें। हमने इधर डंगर बच्छा बनया होता है, वो रुड़ जाता है। उसके बाद डेरे शेरे होते हैं, वो रुड़ जाते हैं यार हमारे। बेचना बोल ते यार, ये देखें पहले कितना थले होता था पानी, अब ऊते आ रहा है, मजीद बदता पाया है यार पानी। तो मोदी को चाहिए ऐसी हरकत ना करें, फिर हमारे को गोले शोले खाएगा तो फिर कहेगा ये समस्या का कारण हो चुका है। तो ये वो फिर जड़ा खटा पाता है मोदी। ऐसा ना करें, हम एक होकर रहना चाहते हैं, ठीक है। हमारे नाल पंगा ना लवें, नहीं तो ए मोंगले तुम्हारे इलाके चू आए ने रोड़ के तेरे ते बछावांगे। बाकी ला भी होगा सारे ना ट्राली भर के बाद।